जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन व मन तबिअहू बिइहसान इला यौमिद्दीन अम्मा बाद अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका इल्मन नाफिअ وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم نسألك درجة الأولى من الجنة اللهم نسألك درجة الأولى من الجنة اللهم نسألك درجة الأولى من الجنة ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار اللهم نعوذ بك من النار آمين سب بہنوں کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم سب یہاں پر جمع ہوئے ہیں ہم سب مل کر بیٹھے ہیں اور ایک بہت بڑے کام کے لیے ہم بیٹھے ہیں بہت بڑا مہینہ جو ہمارے آگے آ رہا ہے رمضان کا مہینہ تو ہم اس کی تیاری کے لیے آپس میں مل بیٹھ کرنا تو کچھ باتیں کریں گے انشاءاللہ تو اللہ کا شکر ہے الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے اور بڑی نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع جو ہے نا فراہم کیا ہے الحمدللہ اچھا ابھی جو ہے نا چل رہا ہے شعبان کا مہینہ ہے سبحان اللہ الحمدللہ شعبان جو ہے نا وہ رمضان کے مقدمے کی طور پر ہوتا ہے یعنی رمضان سے پہلے جو شعبان کا مہینہ آتا ہے تو اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ سے زیادہ روزے رکھتے تھے تو وہ کیوں رکھتے تھے رمضان کے مقدمہ اسی لیے کہا گیا ہے کہ شعبان میں جو ہے وہ اپنے آپ کو روزے کے لیے تیار کرنے کے لیے اور انسان جو ہے نا جسمانی طور پہ روحانی طور پہ رمضان میں پہنچنے کی تیاری کر لے اور جیسے ہی رمضان میں پہنچے پہلے دن سے وہ سیٹ پہلے سے سیٹ رمضان میں روزہ وغیرہ رکھ کر اور نیک کام نیکیوں کے کام کر کے جو اس کی روح جو ہے نا وہ ایکسیپٹ کر رہی ہے ساری چیزوں کو ساری نیکیوں کو اس کی جو ہے نا ریہرسل ہو رہی ہے تو پھر کیا ہوگا کہ رمضان کے پہلے دن سے ہی انشاءاللہ لوگ جو ہے نا پورا فائدہ ہر لمحے کا رمضان کے پورا فائدہ اٹھائیں گے ہم دیکھیں کہ جیسے دنیاوی کاموں میں بھی بہت بڑے بڑے جو کام ہوتے ہیں یا چھوٹے کام ہوتے ہیں تو ہم تیاری پہلے سے کرتے ہیں اگر پہلے سے تیاری نہیں کی ہوتی ہے تو پھر ہم اتنا فائدہ نہیں ہو سکتے یا ہمارا جو پروگرام ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکتا ہے ایک شادی کو لے لو شادی کے لیے ہم اب تو کتنے ہال وغیرہ بک کرنے کے لیے دو دو تین تین مہینے پہلے بعض جگہوں پہ چھ چھ مہینے پہلے تیاری ہو رہی ہوتی ہے اور پھر جو ہے نا وہ کام ہوتا ہے تو ہر چیز کے لیے اب حج پہ جانا ہو تو اس کے لیے بھی دیکھیں اب حج کمیٹی کے فارم ابھی سے بھرنا شروع کر دیا ہے لوگوں نے اور تیاری ابھی سے شروع ہو رہی ہے تو جو بڑی بڑی چیزیں ہوتی ہیں بڑی بڑی عبادتیں ہوتی ہیں نماز کے لیے بھی تیاری کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وضو کر لے پاک کپڑے پہن لے اچھے کپڑے صاف صفائی کا جو ہے نا سارا ہو تو یہ سب کیا ہے یہ نماز کی تیاری کے لیے ہوتا ہے تو جتنی اچھی طریقے سے ہم تیاری کریں گے تو اتنا اچھی طریقے سے ہم اس عبادت کو کر پائیں گے اور اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے ہم دیکھیں کبھی کسی ہے نا ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں کہیں گھومنے کے لیے یا کہیں ہم کبھی گاؤں جاتے ہیں کبھی شہر سے گاؤں جاتے کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ چار پانچ دن تو مجھے سیٹ ہونے کے لیے لگے کبھی میرا پیٹ خراب ہو رہا ہے کبھی بخار آ رہا ہے وہاں کی آب و ہوا جم نہیں رہی ہے بعض لوگ کہتے ہیں ایک ہفتہ مجھے سیٹ ہونے کے لیے لگا اور اس کے بعد جو ہے نا پھر اصل مجھے مزہ آیا تو یہی چیز ہے کہ سیٹنگ رمضان کی جو رمضان ایک سال کے بعد آتا ہے
बड़ा अजीम महीना है अभी जो तिलावत हुई। और अब हम इसमें इस पर बात करेंगे कि वो क्यों आता है, उससे हमें क्या फायदा उठाना है, लेकिन हम पहले ये तैयारी जो हम कर रहे हैं ना, वो इसीलिए कर रहे हैं कि ऐसा ना हो कि फिर हम रमजान में पहुंचे और जो शुरुआत के दिन जो है ना हमारे ऐसे ही गुजर जाए। तो पहले दिन से ये अब हम जो तैयारी कर रहे हैं ना, तो सब ये ख्याल में रख के दिमाग में कि हम जैसे ही रमज़ान में दाखिल हों, एक लम्हा भी हमारा फिर ज़ाया ना हो, इसीलिए हम शाबान से ही तैयारी कर लें। ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना, वो रोज़े रमज़ान शाबान में बहुत ज़्यादा रखते थे और इस तरीके से रमज़ान की तैयारी करते थे। अच्छा, अब जो है अल्लाह ताला ने रमज़ान के महीने को इतनी फजीलत क्यों दी है, ये अल्लाह ताला का ये एक सवाल है। ठीक है, हम सवाल अपने सवाल करते जाएं और फिर अपने जहनों में जवाब, हम ये जो जवाब मिलेंगे ना उसको भी करते जाए पक्का। तो अल्लाह ताला का ये फैसला है और अल्लाह ताला की ये मर्ज़ी है, अल्लाह ताला का ये करम भी है हम मुसलमानों पर कि अल्लाह ताला ने बहुत सारी ऐसी चीज़ों को दूसरी चीज़ों पे फजीलत दी है। अब इसमें मिसाल के तौर पर हम अगर देखें तो जगह को, अगर जगह को हम देखें किस कौन सी जगह को फजीलत दी है, तो हरम में एक रकात मस्जिदुल हराम में मक्का में एक रकत नमाज पढ़ने की, यानी कि एक वक्त की या एक रकत नमाज पढ़ने, एक वक्त की नमाज पढ़ने की फजीलत ऐसी है कि और जगह पर इंसान जो है ना 55 हज़ार और ऐसे ऐसे कुछ आया था, 55 हज़ार और 4 महीने के रोज़े रखे की नमाज़ पढ़े, 55 हज़ार और 4 महीने मुसलसल रोज़ा रखता रहे, सॉरी नमाज़ पढ़ता रहे, तो वो एक नमाज एक मक्का मक्का में पढ़ी हुई एक नमाज उसके बराबर हो जाती है। सुभान अल्लाह, मक्का में हरम में। और हम देखें अगर ये सोच कर और ये करके हम नहीं जाते, 55 हज़ार नहीं, सॉरी मैं गलती कर रही हूँ, 55 साल होगा। ठीक है ना, इसको हम कैलकुलेट करें, बस ये है कि दर्जात इसके इतने बुलंद हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो क्योंकि वहाँ पर नमाज़ पढ़ने, अगर दूसरी जगह पे नमाज़ पढ़ने से 1 लाख गुना जो है ना वो ज़्यादा है। ठीक है, मैं मैथ्स में थोड़ी कमज़ोर हूँ, मुझे इसके इसका हिसाब बराबर नहीं है, लेकिन बहरहाल इतने ज़्यादा जो है ना उसकी फजीलत है, बहुत ज़्यादा फजीलत है। और जो है ना लैलतुल कद्र में अगर हम नमाज़ पढ़ते, पूरी रात जागते हैं, तो जागना जो होता है ना वो 83 साल 6 महीने की इबादत से ज़्यादा के करीब हो जाती है। तो सुभान अल्लाह, लैलतुल कदर में इबादत करने का इतना ज़्यादा जो है ना वो अजर मिलता है, हरम में एक रकत नमाज़ पढ़ने का इतना ज़्यादा अजर मिलता है। और है ना अमल भी, बास चीज़ें ना, बास सोहबतें, कहते हैं कि सहाबा ने एक घड़ी रसूल अल्लाह की सोहबत में बिताई, अगर ज़मीन और आसमान में जो कुछ भी हो और वो उसको उसके बराबर दे दे, तो भी वो घड़ी का जो है ना वो कीमत अदा नहीं हो सकती। सुभान अल्लाह, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी अजमत है और उनकी सोहबत की, तो देखिए कितने खुश नसीब थे वो सहाबा। तो यकीनन हमारा भी ये यकीन है कि यहाँ पर जो हम थोड़े बहुत हम आपस में कुछ सोहबत हमने इख्तियार की है और हम अल्लाह का जिक्र करते हैं, तो यकीनन जो हम वक्त बग़ैर सोहबत के नेक लोगों के पास करते हैं, गुजारते हैं, उससे ज़्यादा हमारे ये लम्हात जो है ना वो कीमती हो जाते होंगे इंशाल्लाह। तो इस तरीके से ना बहुत सारी ऐसी ऐसे वाक़ियात है, बहुत सारे ऐसे अयाम है, बहुत सारे ऐसे दिन है, बहुत सारे ऐसे मौके हैं, बहुत सारे ऐसे कॉल भी है। कॉल कहते हैं कि आज जो आखिरत में एक मीज़ान कायम होगा, तराजू अल्लाह ताला रखेगा, और वो इतना बड़ा मीज़ान होगा, इतना बड़ा तराजू होगा कि ज़मीन आसमान की सारी चीज़ें जो कुछ भी है वो उसमें रखेंगे ना, तो उसका एक पलड़ा भी भरेगा नहीं। ठीक है, एक पलड़ा भी थोड़ा सा कम भरेगा, यानी उसमें जगह होगी बाकी। लेकिन ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है ना कि अल्हम्दुलिल्लाह तमलाउल मीज़ान, ये अल्हम्दुलिल्लाह एक दफ़ा का हमारा कहना ये मीज़ान को भर देगा, दोनों पलड़े कहते हैं लबालब भर जाएंगे। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर हमें इसकी अहमियत हो तो हम हमारी ज़बान को कभी अल्हम्दुलिल्लाह के विर्द से खाली ना रखेंगे इंशाल्लाह।
इतनी बड़ी जो है ना वो अहमियत है, सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह वगैरह, सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह कहने से मीज़ान भर जाएगा, जो कि ज़मीन और आसमान की तमाम चीज़ों को डालने के बाद भी भरेगा नहीं। तो ये कितनी बड़ी फजीलत है, अल्लाह ताला ने कितने सारे ऐसे मौके फराहम किए हैं, तो उसके बारे में इल्म हासिल करके ना हमें इंशाल्लाह वो उसका फ़ायदा उठाना चाहिए। अच्छा, अब हम आते हैं कि रमज़ान पर, तो आज की जो ये जो आयतें हैं हम उसके उसको ऊपर ज़रा गौर करते हैं। तो यह है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ए लोगों, जो ईमान लाए हो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए जिस तरीके से पहले के लोगों पे फ़र्ज़ किए थे, ताकि तुम क्या करो, तकवा हासिल करो। अब यहाँ पर तीन पॉइंट सिर्फ समझाने की है। एक तो अल्लाह ताला ने जो है ना ईमान लाने वालों को मुखातिब किया है, मोमिनों को, ठीक है, ईमान लाने वालों के लिए ये क्या है कि रोज़े फ़र्ज़ है। तो कुतिबा, तो यहाँ पर रोज़ों की फर्जियत का हुक्म है कि रोज़े जो है ना वो फ़र्ज़ है, अलैकुमुस्सियाम। और दूसरा, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, ये रोज़ों की तारीख़ बताई गई है कि ये हमेशा से रोज़े कोई ऐसी उम्मत मुस्लिमा यानी कि उम्मत मुहम्मदिया पे ही नहीं फ़र्ज़ हुए थे, पहले के लोगों पे भी, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जो है ना अभी तक के जितने लोग, सबके ऊपर जो है ना वो रोज़े फ़र्ज़ थे, यानी कि रोज़े फ़र्ज़ किए थे अल्लाह ताला ने, लेकिन उनमें थोड़ा सा अहकामों में और तरीके में थोड़ा सा फ़र्क था। तो ये तारीख बताई गई है और फिर इसका मकसद बताया गया है। मकसद क्या है? लअल्लकुम तत्तकून। तो हम पहली बात पर आते हैं कि हमारे ऊपर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं, ठीक है ना। रोज़ों को ऐसे ही हमारी मर्ज़ी हुई तो हम रखेंगे, नहीं मर्ज़ी हुई तो नहीं रखेंगे, ये बात नहीं हो सकती, ठीक है ना। अब इसका पूरा इल्म हासिल करना चाहिए, फ़िक़ा के किन के ऊपर फ़र्ज़ है और किस तरीके से फ़र्ज़ है, लेकिन बहरहाल ये बात ये है कि रोज़े जो है ना वो फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ इबादत है। और इसको इस्लाम के मुसलमानों के पाँच, इस्लाम के जो पाँच रुकन है उसमें एक जगह है इसकी ना। तो जो जैसे कि कलमा शहादत फ़र्ज़, जो पांच रुकन है, कलमा शहादत, फिर नमाज, फिर रोज़े, फिर ज़कात, फिर हज, तो इनमें ना रोज़े हैं, ठीक है। तो ये रोज़े फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ इबादत है। अगर हमने सुबह में सहरी की और हमने रोज़ा शुरू कर दिया और इफ्तारी तक जो हम रोज़े में रहे, तो समझ लो कि हम इबादत में अल्लाह ताला की रहे हैं। और जिस तरीके से नमाज में हम अल्लाह अकबर करके नमाज शुरू करते हैं, फिर अस्सलाम वालेकुम करके ख़त्म करते हैं, तो नमाज के दौरान हम कभी कोई गुफ्तगू ज़्यादा नहीं करते। ज़्यादा क्या, करना ही नहीं है गुफ्तगू, बहुत ज़रूरी का इशारा वगैरह करने की इजाज़त है। तो नमाज में जिस तरीके से हम रहते हैं कि गुफ्तगू नहीं करना, ज़्यादा चल, ज़रूरत के मुताबिक जो है ना एक दो कदम चलने की इजाज़त है, वरना सारे घर में हम घूमते फिरते नहीं रहते हैं नमाज में। नमाज में हम इधर उधर की बातें नहीं करते हैं, हम किसी से बात नहीं करते हैं, पूरी तवज्जो हमारी जो है ना नमाज के अरकान अदा करने में होती है। उसी तरीके से ये रोज़े भी फ़र्ज़ है, रोज़े का हक है कि सुबह में जब हम सहरी करके रोज़े की नियत करें यानी रोज़ा रखें, तो इफ्तारी तक जब तक रोज़ा खोले नहीं, तो सब लोगों को हमें ये अपने दिमाग में बिठा लेना चाहिए कि ये इबादत होगी। और इबादत में फिर अपनी मर्ज़ी से हमें चलत फिरत या हरकत या नहीं करना है। तो ये इसके इसके ऊपर फजीलत में ये बात आती है ना, हदीस से हम हमेशा से सुनते आए हैं कि जो भूखा प्यासा, मफहूम बता रहे हैं कि जो भूख, रोज़ा ये नहीं है कि खाने से रुक जाओ या पीने से रुक जाओ, भूखा प्यासा रहो और तुम ना, तो ये रोज़ा नहीं होगा। तो रोज़ा तो असल वो है कि झूठ, गीबत, चुगली, लड़ाई झगड़े, इससे भी रुको, इस बात से भी रुको, तो असल में फिर रोज़ा वो होगा। तो यहाँ पर है कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबल, ये तुम्हारे ऊपर रोज़े फ़र्ज़ है, तो ये हमें फ़र्ज़ इबादत की तरह उसके पूरे अरकान को जान कर, पहचान कर और उसका हक अदा करते हुए रोज़े करना है। ऐसे ही सुस्ती, गफलत, काहिली, सो कर गुजारना और जो है ना लड़ाई झगड़े करते रहना और अपने रोज़े का गुस्सा और रोज़े में फ्रस्ट्रेट होकर गुस्सा दूसरों पे उतारना, खादिमों पे उतारना, औलाद पे उतारना, घर वालों के ऊपर उतारना और टेलीफोन पर जो है ना वो गीबत चुगलियाँ करना, बातें करना। कहते हैं कि सल्फ सालेहीन जो है ना रमज़ान में
आदमी लोग के बारे में बात है कि वो रमज़ान में अपने घरों में बैठे रहते थे और सिर्फ नमाज के लिए जो है ना मस्जिदों में जाते थे। बोलते थे हम रोज़े से हैं, रमज़ान का महीना ऐसा ना हो कि हम बाहर निकले और कहीं कोई बेहयाई चीज़ों के ऊपर हमारी नज़र पड़ जाए, या हमारा किसी से जो है ना कोई गुनाह हो जाए, किसी से झगड़ा हो जाए, कुछ हो जाए। तो वह बचने के लिए अपने घरों में बैठे रहते थे, सिर्फ मस्जिद में जाकर आते थे नमाज पढ़ने, और बाद सहाबा जो है ना वो मस्जिद में ही रुके रहते थे। तो अब हमें देखना चाहिए, हमें इससे ये सबक मिलता है कि रोज़े में बहुत ज़्यादा लोगों से मिलना जुलना, बहुत ज़्यादा टेलीफोन पर बात करना और ये सारी चीज़ों से रुकना चाहिए, और रातों को बाज़ारों में घूमना, ये सब सारी चीज़ों से भी रुकना चाहिए। तैयारी के तौर पे पहले से ही कपड़े वगैरह सिला लें, तैयारी कर लें, शॉपिंग वगैरह कर लें, तो ये फ़र्ज़ इबादत और रमज़ान का महीना बरकत वाला है, तो उसको हमने उसका पूरा हक अदा करना है। फिर आगे है कि ये तारीख ही है, ये पहले के लोगों पे भी था रोज़ा। अच्छा, अब इसका मकसद, अगर हमें मकसद मालूम नहीं होगा तो फिर हम इससे पूरा फ़ायदा नहीं उठाएंगे। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। अय्यामम मादू, ये तकवे पे बात करते हैं, ये अय्यामम मादूदात, ये चंद गिनती के चंद गिने चुने दिन है, ठीक है ना, सिर्फ ये गिने चुने कुछ चंद दिन है। पूरा साल 360 दिन, 360 जो है ना वो दिन होते हैं पूरे साल में, और ये 30 दिन जो है ना, 360 में से 30 दिन जो है ना वो रमज़ान का महीना 30 दिन के रोज़े हैं फ़र्ज़, पूरे साल के नहीं हैं, 30 दिन के रोज़े फ़र्ज़ हैं। तो अय्यामम मादूदात, गिनती के चंद दिन है, उसको आप अच्छी तरीके से उधारें कर लें, गुजारें, उसका पूरे पूरा फ़ायदा उठाएं, हर लम्हे का फ़ायदा उठाएं। ऐसा ना हो कि गफलत में रमज़ान आते हैं और रमज़ान चले जाते हैं और फिर जो है ना कोई तब्दीली हमारे अंदर आती नहीं, जैसे थे वे हम वैसे रहते हैं। तो ये जो है ना ये मतलूब नहीं अल्लाह ताला को, अल्लाह ताला ने ये हमारे लिए फैसिलिटी कर दी है कि पूरे महीने में, पूरे साल में एक महीना, 12 महीनों में एक महीना, 360 दिनों में 30 दिन, 30 डेज जो है ना वो हमारे लिए रोज़े फ़र्ज़ किए हैं, और फिर और भी बहुत सारी नेकियों के सवाब और वगैरह जो है ना बढ़ा दिए, बहुत सारी सहूलतें इसमें डाल दी है, ताकि क्या करें हम, तकवा हासिल करें। अब ये तकवा क्या है, तकवे की बहुत अच्छी बेहतरीन एक सेल्फ एक आलिम ने जो है ना वो की थी, डेफिनेशन की थी। तकवे का मतलब है कि ताअतुल्लाही, अल्लाह की इताअत, फिर है मिन नूरी अला नूरी मिन अल्लाही, ताअतुल्लाही अला नूरी मिन अल्लाही रिजा सवाबिही, यानी अल्लाह ताला की इताअत करना, और कैसी इताअत करना, जैसे कि उसने फरमाया है, जैसे कि उसने हुक्म दिया है कि ये करना है, ये नहीं करना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला नूर मिन अल्लाह, अला नूर मिन अल्लाह यानी अल्लाह ताला की तरफ से जो नूर आया, यानी कि रसूल अल्लाह, या जो इल्म की रोशनी आई, कुरान आई, उसी के मुताबिक अल्लाह ताला की इताअत करना, और हमारे नज़र पेश नज़र क्या हो, रिजा सवाब ही, यानी उम्मीद हो कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए, अल्लाह ताला हमसे खुश हो जाए। तो ये तकवा है, हमारी मर्ज़ी से हमें अमल नहीं करना, हमारी मर्ज़ी अमल भी करना है, यानी अमल से गफलत नहीं करना, इताअत अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करनी है। देखिए, अगर हमने अल्लाह ताला की फरमाबरदारी नहीं की तो हम उन लम्हात में हम किसी और की फरमाबरदारी तो कर ही रहे हैं, हम शैतान की कर रहे हैं, हम हमारे दोस्तों की कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये हमारे नफ्सों की हम फरमाबरदारी कर रहे हैं, लेकिन ये फरमाबरदारी हमें जो ज़िंदगी मिली है, हमें जो लम्हात मिले हैं, चाहे वो रमज़ान के हो, चाहे रमज़ान के बाहर हो, हर लम्हा हमें फरमाबरदारी अल्लाह ताला की करनी है। इसकी रिहर्सल करने के लिए रमज़ान आया है, तकवा हासिल करना है, इसकी रिहर्सल करने के लिए रमज़ान अल्लाह ताला ने भेजा है। बहुत बड़ी नेमत, बड़ी बहुत बड़ी बड़ी बहुत बड़ी सआदत। हम दुआ कर लेते हैं अल्लाह ताला हमें खैरियत के साथ रमज़ान में मिला दे, हमें सेहत के साथ, ईमान के साथ जो है ना रमज़ान तक पहुंचा दे। तो ये जो है ना बहुत बड़ी नेमत है, और इससे हमने इसका मकसद हासिल करना है कि तत्तकून, तकवा हासिल कर। अभी ये सूरह बकरा में ही एक आयत है तकवे का, तकवे के बारे में और मज़ीद थोड़ी सी डिटेल मैं आपको करूँगी। ये 281 आयत है सूरह बकरा की ही, वत्तकू, यहाँ पर हुक्म क्या अल्लाह ताला देते हैं, वत्तकू, तकवा इख्तियार करो, यौमन,
किससे डरो, तकवा क्या है, डरो बच्चो, किससे डरो, यौमन उस दिन से डरो। ये भी हमारा जब तकवा इख्तियार करना है तो मजीद यहाँ पर एक बहुत जगह पे कुरान में तकवे की डिटेल्स बताई गई है। यहाँ पर मैं एक को पॉइंट आउट करती हूँ कि वत्तकू यौमन, तकवा इख्तियार करो, डरो और बचो उस दिन से, ठीक है। यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाही, उस दिन से डरो, उस दिन से बचो, उस दिन की खौफनाकी से बचो, उस दिन के नतीजे से, नतायज से, जजा और सजा से बचो, के जजा अल्लाह ताला हमें दे, सजा से बचो, यानी वत्तकू यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह, उस दिन से बचो जिस दिन तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे। हम आज अल्हम्दुलिल्लाह सांस ले रहे हैं, हम आज दुनिया में मौजूद है, लेकिन ये लम्हे भर की जो है ना वो बात होती है हमारी, एक से हमारी ज़िंदगी, क्या ये सांस है ना, ये जो सांस हम ले रहे हैं वो सिर्फ एक सेकंड की बात होती है। हमारी एक सांस देखिए ना जो है वो एक सांस एक सेकंड के भी से कम मुद्दत में ना हम लेते हैं और छोड़ते हैं। तो जब मौत आती है ना तो ये सांस हम लोग नहीं ले सकते। हमारी ज़िंदगी का मजमुआ ये सांसों का मजमुआ हमारी ज़िंदगी है। तो ये जो है ना वत्तकु यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाही, उस दिन से डरो जबकि तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे। हमें डरना है, ये हमारी सांसें अभी चल रही है, लेकिन कोई कोई भी इसमें कोई बात ही है ना, इसमें या बईद नहीं है कि पता नहीं है कि कब हम अल्लाह की तरफ, वो कौन सा दिन हो जाएगा, कल का भी हो सकता है, परसों का भी हो सकता है, एक साल के बाद, 2 साल के बाद भी हो सकता है। तो उस दिन से डरो, डर तकवा इख्तियार करो, इंतज़ार मत करो, तकवा इख्तियार कर लो उस दिन के, उस दिन से डरो कि जिस दिन हम अल्लाह की तरफ जो है ना, तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे, हम सब अल्लाह की तरफ लौटाए जाएंगे। फिर क्या होगा वहाँ पर लौटाए जाने के बाद, क्या तुम तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत, फिर तुम सबको बदला दिया जाएगा, हर एक नफ्स को बदला दिया जाएगा, बीमा कसबत, जो वो कमाई करते हैं। तो आज जो हमें दुनिया में रखा है कमाने के लिए, अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में ज़िंदगी ये मोहलत अमल दी हुई है, तो ये जो हम कमाई कर रहे हैं तो हमें ये सोचना चाहिए, देखना चाहिए हम क्या कमा रहे हैं। पिछली ज़िंदगियों पे हम नज़र करें तो हम, हो सकता है कि हमने बहुत सारी बुराइयां कमा ली है, बहुत हो सकता है, क्या है ही, हम लोग कितनी ज़िंदगी, कितनी कितने अय्याम जो है हम गफलत से, कितने रमज़ान हमने गफलत से मिटा दिए, गुजार दिए हैं। तो अब ये मौका भी मिला है वापस रमज़ान का, कि तौबा इस्तगफार के लिए मगफ़रत का महीना अल्लाह ताला हमारे लिए ला रहा है। तो ये दिन से डरते हुए कि कुल तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत, अगर हमने अभी तक नेकियां कम और बुराइयां ज़्यादा कमा ली है तो ये रमज़ान का महीना हमारे लिए आ रहा है, ठीक है ना। इसमें ये तौबा और इस्तगफार का महीना है, इसमें नेकियां हम कर ले, जमा कर ले अल्लाह ताला से। हम कहते हैं कि शाबान के महीने में ही नमाज़ पढ़ो, 2 रकात नमाज, वज़ू करके खुशू और खुजू के साथ लरसते और कांपते हुए नमाज़ पढ़ कर ना फिर अल्लाह ताला से मगफिरत की दुआ करो, अल्लाह ताला से पिछले गुनाहों की सबकी माफ़ी मांगो, सबकी सबको याद करके गुनाहों के नदामत करो और माफ़ी मांगो अल्लाह ताला से। और बड़ी खुशखबरी है ये कि जब बंदा कहता है या रब और माफ़ी मांगता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों को कहता है कि मेरे बंदे को आज पता चल गया है, कहना हाँ कि उसका कोई रब भी है जो उसके गुनाहों को माफ़ करने वाला है, जो उसके गुनाहों को माफ़ करके उसको बख्श देगा। तो देखो तुम गवाह रहो, मैंने इसको बख्श दिया, हमने इसको बख्श दिया, इसके लिए जन्नत है, सुभान अल्लाह। लेकिन ज़रूरत क्या है, हम तो गफलत में हैं, हम कब ऐसे करते हैं। अल्लाह ताला हम सबको, हम सारी बहनों को ये तौफीक दे, रमज़ान से पहले पहले हम नमाज़ पढ़ें, 2 रकात नमाज़ पढ़ें और फिर जो है ना अल्लाह ताला के पास तौबा करें, नमाज के अलावा भी इस्तगफार करते रहें, ठीक है, तौबा और इस्तगफार करते रहें। तो क्या है कि वत्तकू यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह थुम्मा तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत वा हुवा ला युज़लमून, और उनके ऊपर ज़र्रा बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा, वहाँ पर भी अल्लाह ताला रहमान और रहीम होगा, जुल्म नहीं करेगा, लेकिन सज़ा देगा, इंसाफ का तकाजा है उसका। क्यों कि आज भी अल्लाह ताला चाहता है कि वो हमारे ऊपर जुल्म ना हो,
ना हो हमारे गुनाहों की वजह से हम सुधर जाएं, हम जो है रमज़ान पाने के बाद अपने गुनाहों की माफ़ी कर ले, अपनी मग़फ़रत करवा ले, अल्लाह ताला से माफ़ कर ले। देखिए आपने, हम हमेशा वो हदीस सुनते हैं ना कि जिसने वो जिब्रील अलैहिस्सलाम जो है ना दुआ बद्दुआ करते थे, तीन बद्दुआएं की थी, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना आमीन कहते थे, तो उसमें एक ये भी थी ना कि जो रमज़ान का महीना पर अपनी मग़फ़रत ना कर दे तो उसके ऊपर लानत हो, तो उसके लिए हलाकी हो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन के, जिब्रील अलैहिस्सलाम की दुआ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते, वो आमीन नहीं कह रहे थे। मैं एक दर्स सुन रही थी, उन्होंने कहा कि वो खामोश हो गए थे। रसूलुल्लाह जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम्हें क्या हो गया है कि तुम आमीन नहीं कहते हो? इतना बड़ा महीना इंसान पाएगा और अपनी मग़फ़रत नहीं करवाएगा, इतनी सहूलत वाला महीना पाएगा और अपनी मग़फ़रत नहीं करवाएगा, तो फिर उसकी हलाकत का फिर क्या किस बात की उसमें ना रुकावट है हलाकत में? तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा। ये हदीस का मफहूम है। तो बस ये है कि ये चीज़ को याद रखें, तकवे को, कि लअल्लकुम तत्तकून, और ये आयत वत्तकु यौमन ला तुरजाऊन फ़ीही इलल्लाह, वत्तकु यौमन तुरजाऊन फ़ीही इलल्लाह थुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ़्सिम मा कसबत वहुम ला युज़लमून। तो ये चीज़ है तकवे का, इसका मकसद। और गिनती के चंद दिन हैं, चंद अयाम को अल्लाह ताला ने बहुत बरकत वाले बना दिए हैं, कई सालों से ज़्यादा बरकत वाले वो चंद अयाम हैं। ये 30 दिन हैं जिसमें हम बहुत सारी ऐसी नेकियां कमा सकते हैं। लैलतुल कदर में ही देखें, अगर हम पूरी रात जाग लेते हैं तो 83 साल की जो है ना वो हमें इबादत का सवाब मिलता है, 83 साल और 4 महीने। और हरम की में जो नमाज़ पढ़ेंगे तो 55 साल और 6 महीने। 1000 का तो मैंने गलती से कह दिया था। तो ये चीज़ें हैं, तो अल्लाह ताला हमें इसकी पूरी पूरी जो है ना इस्तफादा करने की तौफीक अता फरमाएं। अच्छा, ये हम इससे पूरा, इसके हर लम्हे से और इससे कैसे हम फ़ायदा उठाएं, इसके लिए ना मैंने 5 पॉइंट्स नोट किए हैं। तो इंशाल्लाह हम उस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि वो 5 पॉइंट्स क्या है। सबसे पहले तो हमारी नीयत को खालिस करना है, चाहे तो आप लोग नोट कर लें। सबसे पहले तो हमारी नीयत को खालिस करना है। हदीस है ना जो हम हमेशा सुनते आए हैं उसमें रमज़ान के मुतालिक, के मन सौम रमदान, अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु इसके रावी है, सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, मन सौम रमदान ईमानन व इहतिसाबन गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ذنبه ومن قام ليلة القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه। ये ईमान है ना, ईमान, ईमानन, ईमान का क्या मतलब है? ईमान हमारा ईमान क्या होता है? हमारी इखलास, नीयत, हमारी ये नीयत, हमारी अगर ये नीयत खालिस अल्लाह के लिए नहीं होगी कि हम ये रोज़े रख रहे हैं, हम ये इबादतें कर रहे हैं, वो सिर्फ अल्लाह, अगर उसके अंदर ज़रा सी भी मिलावट हो गई, ज़रा सा भी जो है ना लोगों को दिखाने के लिए हो गया, या तो ये हो गया कि रमज़ान का महीना भाई सब रोज़े रखते हम नहीं रखेंगे तो लोग क्या कहेंगे, तो एक रूटीन की तरह, एक आदत की तरह हम रोज़े रखे, नहीं, हमें सोच कर समझ कर अल्लाह ताला की खुशनूदी के लिए जो है ना वो रोज़े रखने हैं। किसी ने एक बात कही थी कि एक शख्स था, शायद सहाबाओं में से था, वो मैंने सुना था, तो ये था कि वो कहता था कि या अल्लाह तुम मुझसे राज़ी हो जा, या अल्लाह तुम मुझसे राज़ी हो जा। तो वो दूसरे लोग कहते, हमेशा ये बोलता रहता, अल्लाह तुम मुझसे राज़ी, नहीं सॉरी, वो बोलता था अल्लाह मैं तुझसे राज़ी हूँ, या अल्लाह मैं तुझसे राज़ी हूँ, या अल्लाह मैं तुझसे राज़ी हूँ। तो लोग बोलते ये क्या बता, ये क्या बोलते रहते हो हमेशा कि अल्लाह मैं तुझसे राज़ी हूँ, अल्लाह, या अल्लाह मैं तुझसे राज़ी हूँ। कहता है कि मैं इसलिए बोलता रहता हूँ कि मैं इतनी दफ़ा बोलूँगा तो पलट कर कभी अल्लाह मुझे ये बोल देगा एक बार भी कि हाँ मैं भी तुझसे राज़ी हूँ, तो मेरा तो बेड़ा पार हो जाएगा, सुभान अल्लाह। तो इस वजह से वो हमेशा बोलता रहता था कि अल्लाह ताला मैं तुझसे राज़ी हूँ, मैं तुझसे राज़ी हूँ। तो हम कहाँ अल्लाह से राज़ी होते हैं? हम तो हमेशा शिकवे और शिकायत करते रहते हैं, हम तो हमेशा जो है ना परेशानी रहते हैं, हम तो हमेशा जो है ना डिप्रेशन में ही रहते हैं, ये नहीं वो नहीं, इसने वे बोल दिया, इसने वो कर दिया, कर लिया। तो ये सारी चीज़ों को ख़त्म करके ना हमें हमेशा अल्लाह की हर बात पे, हमारी हर तकदीर पे, हमारे हर उस पे मसलहत पे, अल्लाह की हर मसलहत पे हमें राज़ी रहना है। और एक दफ़ा भी अगर अल्लाह ने कह दिया कि ऐ मेरे बंदे मैं तुझसे राज़ी हूँ जा, तो फिर तो हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। तो हर इबादत के लिए नीयत ज़रूरी है, हमें नीयत हमेशा करते रहना चाहिए कि हम जो काम कर रहे हैं ना वो अल्लाह के लिए कर रहे हैं,
किसी और के लिए नहीं कर, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि अगर हमने इसमें थोड़ी सी भी, ये हमारी इस नियत में थोड़ी सी भी हमने मिलावट कर ली, तो हमारे ये सारे आमाल जो है ना वो ज़ाया हो जाएंगे। ये हमारे सारे आमाल ज़ाये होते हैं। ये शरीक कर दिया हमने अल्लाह ताला के साथ ना, रियाकारी को, नमूद को, गफलत को, तो ये हमारे आमाल जो है ना वो ज़ाया हो जाते हैं। नेकी के सारे आमाल, बिदतें से भी आमाल जो है ना वो होते हैं। तो ये इखलास, हमारी नीयत क्या होनी चाहिए, हमारी हमारी नीयत में नीयत क्या होनी चाहिए, इखलास होना चाहिए। इखलास यानी क्या, ये जो ईमान है ना, एक हज्जतुल विदा के मौके पर एक आदमी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा, ये हदीस है कि पुकार के कहा कि या रसूलुल्लाह मन ईमानन, तो फिर उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह ने कहा कि ईमान क्या, अल इखलास, यानि हमारी नीयत मुखलिस होनी चाहिए। इखलास और लिल्लाहियत का नाम ही असल में ईमान है। तो हमारी नीयत यही होनी चाहिए कि हम जो भी काम करते हैं हम अल्लाह के लिए कर रहे हैं, जो भी हम इबादत करते हैं हम अल्लाह के लिए कर रहे हैं, ठीक है ना। और एक और हदीस है जिसके जिसके बारे में अबू ज़र गफ़ारी रिवायत करते हैं और अल्लामा अल्बानी ने इसको सही कहा है कि वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ए लोगो याद रखना, ऐसे करके बोला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद रखो, ला अमला इल्ला बिनिया, ठीक है ना। कितना भी बड़ा अमल हो जाए, कितना भी बड़ा अमल कर लो, कितनी भी बड़ी इबादत करो, ला अमला इल्ला बिनिया, नीयत के अगर नीयत खालिस नहीं होगी तो उसके अमल उस वो अमल कोई काबिल कबूल है ही नहीं, उस अमल में कोई वेटेज है ही नहीं, कोई वज़न है ही नहीं। और अला और क्या है कि ला अजरा इल्ला अन अम बिहिस्बती, एहतिसाब नहीं होगा तो अजर भी नहीं होगा। ईमानन व एहतिसाबन, यह हदीस है ना, मुहासबा करते रहना। तो ये चीज़ आती है कि हमें जो भी नेक अमल करना है वो एक एकदम इखलास नीयत के साथ करना है, खालिस नीयत के साथ। इसमें एक बहुत अच्छी बड़ी बात भी मैंने सुनी थी, उसमें यह है कि हम लोग जो है ना तिजारत करते हैं, ठीक है ना, दुनियावी तिजारत करते हैं, तो 50-50 हमारी कभी है ना पार्टनरशिप होती है किसी के साथ, कभी 70 और 30% होती है, कभी 60-40 होती है, तो फिर वो तिजारत होती है, फिर प्रॉफिट से हिसाब होता है, फिर मिलता है। कहते हैं कि अगर हमने कोई ऐसा अमल किया, हमारी 99% हमारा हमारी नीयत यह होगी। दर्श आपके लिए भी, मेरे लिए भी, हम सबके लिए है वाकई में, कि हमें सोचना चाहिए और हमें अपने रवैयों को बदलना चाहिए कि अगर 99% हमने हमारी नीयत ये रही कि अल्लाह ताला के लिए हम कर रहे हैं अमल, लेकिन अगर उसके अंदर 1% भी ये आ गया कि मैं ना इसलिए करा कि लोग मुझे अच्छा बोले, या मैं इसलिए कर रही हूँ कि लोग मेरी तारीफ़ करें, या जो है ना लोग खुश हो जाए मुझसे, अगर 1% भी आ गया तो कयामत में अल्लाह ताला कहेगा कि मुझे तेरे इस 99% की भी कोई ज़रूरत नहीं है, ये भी तुम उसी को दे दो जिसको तुमने मेरे साथ 1% का शरीक बना दिया था, और जाओ सारा बदला उसी से ले लो। तो अल्लाह ताला इतनी अजीम हस्ती है, तो हमें इबादतें भी उसी तरीके से करनी है, उसके साथ किसी को शरीक 1% का भी नहीं करना। इसीलिए नीयत को खालिस करनी कि हम जो भी करते हैं सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के लिए कर रहे हैं और अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करने के लिए कर रहे हैं, इसके अलावा हमारी कोई और गरज नहीं है। जिहाद जैसा कितना बड़ा जो है ना वो अमल है कि जो है ना उसको कहा गया है कि इस्लाम की कुहान, जैसे ऊँट की कुहान होती है ना, ऐसे इस्लाम की कुहान जो है ना वो जिहाद है। और जिहाद में भी अगर किसी ने सिर्फ इसलिए इस अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए नहीं किया और दिखावे के लिए कहा और शहीद भी हो गया, तो जो है ना वहाँ पर ऊपर जाकर ना जो मुकदमा होगा उसमें ये होगा ना कि तू शहीद हुआ था अल्लाह के नाम में अपने आप की वाहवाही करने के लिए, तो उसको भी है ना उसको अभी फिर वो मर्तबा नहीं मिलेगा। तो जो हम छोटे छोटे अमल करते हैं, हम जो हमारे क्या अमलों की भी साथ है जिहाद के सामने, और यहाँ तक के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमर में गालिबन है कहना, तो रसूल तमाम अंबिया को भी अल्लाह ताला ने कह दिया था कि अगर
ऐ नबी, अगर तुम भी शिर्क करो, और हमने सारे नबियों से भी ये कह दिया था कि अगर तुम लोग सब शिर्क करोगे तो तुम्हारे भी तमाम आमाल ज़ाय हो जाएंगे। तो शिर्क ऐसी ऐसी जो है ना, ऐसी कभी कभी जो है ना, वो है चीज़ कि वो हमारे, एक तो हमारे आमाल बहुत मुश्किल से होते हैं, हमारे पिछले भी आमाल को ज़ाय कर देते हैं अगर हमने शरीक किया तो। यहाँ तक कि बिदतें होती है ना, वो भी हमारे आमाल को ज़ाय कर देती है, यानी हमारी नेकियाँ ज़ाय हो जाती है अगर हमने शिर्क कर दिया और अगर हमने बिदत कर दी। तो इससे भी बचना चाहिए, और इससे भी इन इन चीज़ों से बचते हुए सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के लिए हमें खालिस जो है ना हो जाना चाहिए, मुखलिस हो जाना, अपनी हमारी नीयतें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के लिए होना चाहिए। तो ये था पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट है कि इत्तिबाए सुन्नत, ठीक है ना। अच्छा, ये शिर्क के बारे में हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि हमेशा ना दुआ किया करते थे, बहुत अच्छी मुझे प्यारी ये दुआ लगी, हम लोगों को भी करनी चाहिए। अल्लाहुम्मा जअल अमली कुल्लहू सालिहा, ऐ अल्लाह मेरे तमाम अमल जो है ना वो साले बना। साले कब बनते हैं? अमल जो अल्लाह के लिए किए गए होते हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक किए जाते हैं, ठीक है ना। अमल उस सालेहात के ये तशरी किए जाती है। तो वो क्या पढ़ते थे? कहते थे, दुआ करते, अल्लाहुम्मा जअल अमली कुल्लहू सालिहा वज़अलहू ली वज़ही का खालिसा, और मेहमान मेरी पूरे अमल सारे अमलों को सिर्फ तेरे ही रज़ा के लिए खालिस कर दे, तेरे ही चेहरे, वज़अलहू ली वज़ही का खालिसा, ठीक है। वला तजअल फीही ली अहदिन नसीबा, और किसी भी इंसान के लिए उसके अंदर कोई हिस्सा ना रख, ठीक है ना। फलाने को दिखाने के लिए बहुत मुश्किल काम है ये, शैतान हमारे अंदर ये सारी चीज़ें डाल ही देता है, ये सारे जो है ना, ये सारे वसवसे आ ही जाते हैं हमारे अंदर, लेकिन हमें अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते रहना चाहिए, अल्लाह से दुआएं मांगते रहना चाहिए और अल्लाह से माफ़ी मांगते रहने चाहिए। वरना ये जो है ना, ज़िंदगी बीत जाएगी, हम समझते रहेंगे कि हम अमल कर रहे हैं, और वहाँ पर जाकर ना कहते पहाड़ भर के, तहामा के पहाड़ भर कर जो है ना मुसलमान, जो है ना, ये भी हदीस है सहाबा को बैठे बैठे, ये सुन लो ए मुसलमानों, सुन लो, कहना हाँ, तो तुम में से कितने ही लोग ऐसे होंगे कि आखिरत में तहामा के पहाड़ के बराबर नेकियाँ लेकर आएंगे। तो और अल्लाह ताला उनकी नेकियों को रेजा रेजा बनाकर ना उड़ा देगा। तो सहाबा ने कहा कि वो कौन लोग होंगे या रसूल अल्लाह? तो उन्होंने कहा कि वो कोई यहूद नसारा नहीं हो, तुम ही लोगों में से होंगे, तुम ही लोगों में से होंगे। तो वो लोग एकदम सहम गए, लरस गए, बोले हम ही लोगों में से होंगे, फिर वो क्या कैसे? तो बोले क्यों, कि वो दिखावे के लिए, नमूदो नुमाइश के लिए करते होंगे, और फिर किसी की गिबत कर दी, किसी की चुगली कर दी, तो ये सारी चीज़ें क्या है, वो कबूल नहीं की जाएगी, तहामा के पहाड़ के बराबर की नेकियाँ। तो ये सारी चीज़ें हैं कि हमारी नीयत खालिस अगर हो जाएगी तो हमें छोटी छोटी नेकियाँ भी अल्लाह ताला काबिले कुबूल फरमाएगा, अगर नीयत सही नहीं है तो फिर अल्लाह ताला हमें जो है ना, हाँ, कोई इसका इस्तफादा इसका इसका इससे फ़ायदा नहीं होगा। तो रमज़ान आने से पहले हम जो है हमारी नीयत को खालिस कर दें। और दूसरी बात यह है कि इत्तिबाए सुन्नत, कि हमारे अंदर तौहीद भी आ जाए और बिदत से भी हम बच जाएं, बिदत और शिर्क से हम नफरत करने लगे। देखिए, अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अनु फरमाते हैं, ये तबरानी की हदीस है, और अनस बिन मालिक इनके इसके रावी हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इन्नल्लाह हजबा तौबता अन कुल्ली साहिबी बिदातिन, वापस पढ़, इन्नल्लाह हजबा तौबतन, तौबा रोक देता है, हिजाब में डाल देता है, पर्दे में डाल देता है उसकी तौबा को। इन्नल्लाह हजब तौबतन अन कुल्ली साहिबी बिदअतिन हत्ता यदा बिदअतुहु, उसकी कोई तौबा कबूल नहीं होती, जो बिदत है, साहिब बिदत है, उसकी गुनाहों की तौबा ही कबूल नहीं होती, तो गुनाह माफ़ कैसे होंगे? तो अगर हमारे हमारे हमारी जिंदगियों में बिदत है तो उसको भी जानो, पहचानो और उसको भी ख़त्म करो। और देखो शैतान कितना बड़ा जो है ना शातिर इंसान है, वो हस्ती है, कि वो क्या करता है, शाबान के महीने में, रजब के महीने में
कितने लोगों को बिदतों में फंसाया हुआ है, कितने लोगों को बिदतों में उलझाया हुआ है, कितना ही बोलने के बावजूद भी ख़ास मखसूस दिन कर लेने करते हैं, रजब के भी और शाबान के भी, और फिर जो है ना नियाज़े भी करते हैं, खीर पूरियाँ भी बनाते हैं, और रातों को भी जागते हैं, दिनों को रोज़े रखते हैं, ये सारी बिदतें हैं। मैं कहती हूँ कि अगर ये सही है, कितने ही लोग कहते नहीं भाई आप इसको बिदत बोलते, हम नहीं मानते ये बिदत है। अगर बाज़ लोग कहते हैं कि बिदत है और बाज़ लोग कहते हैं बिदत नहीं है, ठीक है ना, तो बिदत नहीं है लेकिन फ़र्ज़ तो नहीं है, फ़र्ज़ तो नहीं है ये कि अल्लाह ताला हमने नहीं किया तो अल्लाह ताला इसके इसके बारे में हमसे पूछेगा। अगर हमने इसको छोड़ दिया तो बस इतना ही होगा ना कि अगर कोई एक अगर वो वाकई में नेकी है या उसकी वो अल्लाह खुश होता है उससे, तो हमारी वो नेकी हमने नहीं की, हमारे अमलनामे में वो नेकी मिसिंग होगी बस ना, और तो कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर फ़र्ज़ कर लो कि वो वाकई में बिदत है और है बिदत, सही तरीके से सब उससे पता चलता है, प्रूफ है, लेकिन अगर नहीं मानते लोग तो हम बोलेंगे कि अगर चलो वाकई में ये बात मान ली कि वो बिदत नहीं है तो हमने ना किया तो पकड़ तो नहीं होगी, और अगर बिदत है रातों को जागना ये सब करना रजब में भी और शाबान में भी, तो अगर वो बिदत है और हमने बिदत की फिर हम अल्लाह से रमज़ान में जाकर मिले तौबा की, तो वो बिदत की वजह से हमारे कितने आमाल ज़ाय हो जाएंगे, हमारी तौबा को अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा, ये बहुत बड़ा नुकसान नहीं हो जाएगा? ना करने पर हमारा कोई नुकसान नहीं होगा, ठीक है ना, लेकिन करने पर हमारा कितना बड़ा नुकसान हो सकता है? फिर क्यों नहीं मानते हम लोग क्यों नहीं मानते मुसलमान? और यही शैतान की चाल है, शैतान की चाल है, 5 वक्त की नमाज पढ़े ना पढ़े लेकिन जो है ना वो पूरी पूरी रात जागेंगे और क्या क्या नमाजें बनाई रखी हुई है, इतनी दफ़ा ये पढ़ना, इतनी ये दफ़ा ये पढ़ना, ये शाबान के महीने में ही बिदतों पे जो है ना बरगला देता है, क्योंकि रमज़ान में तो वो कैद कर दिया जाएगा। अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए ये सहूलत है कि वो शैतान को जो है ना वो कैद कर देता है। और फिर है कहना इज्तनाब भी ज़रूरी है कबाइर से, कबाइरों से, कबाइर से इज्तनाब करना बहुत ज़रूरी है, गुनाहों से इज्तनाब, बिदत से इज्तनाब करना बहुत ज़रूरी हो गया है। ये एक हमें हमें जो है ना ये बताया जाता है, अभी मुझे वो आयत मिल नहीं रही है, कि अगर हमने कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं कि हम तुम्हारी जो है ना, हाँ ये चीज़ है, एक तो इसमें है सूरह कहफ में आखिरी सबसे आयत है कि कुल इन्नमा अना बशरुम मिथलुकुम युहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहु वाहिद फमन कान यरजू लिक़ा रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहन वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा। यहाँ पर अमलन सालिहन यानि क्या है कि नेक अमल करो जो बिदत से और शिर्क से पाक हो, वला युशरिक भी इबादति रब्बिही अहदा, और अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ना करो, ठीक है। और फिर एक जगह पर अल्लाह ताला कहते हैं कि ये यहाँ पर सूरतुन नजम में वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द लियजज़ियल्लज़ीन असाउ, ये जो कुछ भी ज़मीन में है आसमान में वो सब अल्लाह ताला के लिए है, और अल्लाह ताला ने ये सारे निज़ाम और ये सब क्यों बनाया, लियजज़ियल्लज़ीन असाउ बिमा अमिलू, कि एक दिन आएगा जहाँ पर ना रोज़े जज़ा होगा और अल्लाह ताला जज़ा देगा बुराइयों का, बिमा अमिलू, फिर वयजज़ियल्लज़ीन अहसनू, और उन लोगों को भी जो नेकियां करेंगे, बिलहुस्ना जो है ना उसको भी अच्छा अजर देगा अल्लाह ताला, हुस्ना अजर देगा, बुरों को बुराई का अजर जजा देगा और नेकियों को नेक लोगों को नेकियों का अजर देगा। अच्छा वो नेक लोगों की ज़्यादा आगे डिटेल क्या, अल्लज़ीन यजतनिबून कबाइरल इस्म, नेकियां तो करती हैं, नेकियां सिर्फ करने से अजर नहीं मिलेगा लेकिन साथ में क्या, यजतनिबून कबाइरल इस्म, बड़े बड़े गुनाहों से भी इज्तनाब करना ज़रूरी है, वल फवाहिश और फवाहिशों से भी, हयाई से, इल्लल लमम सिवाय के छोटी छोटी, इन रब्बक वासिउल मग़फ़िरती, बेशक तुम्हारा रब जो है ना बहुत ही ज़्यादा मग़फ़िरत करने वाला है,
लेकिन मगफ़रत की शर्त क्या कर दी, नेकी करो, कबाइरों से बड़े बड़े गुनाहों से इज्तनाब करो और बेहयाई के कामों से इज्तनाब करो। अब रमज़ान आएगा तो हमें कबाइरों से, इससे पहले से ही हमें ना सारी चीज़ों से माफ़ी मांगनी है, और बेहयाई और फवाहिश, अब बेहयाई और फवाहिश जो है ना, वो हमारे रमज़ान में हमारी औरतें कैसे करती हैं, किस तरीके से करती हैं कि बाज़ारों में हम रात को चले जाएँ ना मुस्लिम एरियाओं में, तो जाना जाना तो चाहिए नहीं, बिल्कुल जाते नहीं। हम लोग तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सालों से ख़त्म कर दिया है, लेकिन आप देखें कि वो औरतें, बेपर्दा औरतें रातों को बाज़ारों में कितनी ज़्यादा जो है ना, वो शॉपिंग, खाने पीने की चीज़ों की और कपड़ों की और चूड़ियों की और इसकी ईद की नमाज, आखिरी अशरे में ईद के 2-3 दिन पहले भरी पड़ी होती है बाज़ारें। अगर हमने फवाहिशों से, बेहयाई से, बेपर्दगी से हम औरतें हैं और इस तरह से नहीं किया, तो फिर हमारे क्या, ये कुरान की आयत क्या कहती है कि इज्तनाब नहीं किया तो फिर वो चीज़ नहीं मिलेगी। किसको मिलेगी नेकियों का बदला? जो नेकी, जो इज्तनाब करेगा बेहयाई से और उससे कबीरा गुनाहों से। और ये भी कहा जाता है कि किसी एक को रोज़ा खुलवाना जो है ना, वो बहुत सवाब है, गोया के उसका रोज़ा, उसको उसका भी रोज़े का उसको सवाब मिलेगा। उस ज़माने में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में खजूरें तक लोगों को नहीं मिलती थी, पानी तक नहीं मिलता था। तो उस ज़माने में जो है ना, रोज़ा खोलने के लिए अल्लाह ताला ने तरगीब दी थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरगीब देते थे कि किसी के पास एक खजूर है तो खुद आधी आधी खजूर से रोज़ा खोले, दूसरे को एक खजूर दें, किसी के पास थोड़ी खजूरें हैं थोड़ी खजूरें उनको दे दें, या लोगों को रोज़ा खुलवाएं तो तुम्हें भी रोज़े का अजर मिलेगा। आज के ज़माने में भी जो गरीब लोग हैं, उन लोगों के पास जिसके पास अनाज नहीं है, जो रोज़े रखते हैं, जिनके पास रोज़ा खोलने के लिए कुछ है ही नहीं है, उसको ज़्यादा सवाब है। हम क्या करते हैं, हम जो है ना, हमारे ही रिश्तेदारों को पार्टियां करते हैं, इफ्तार पार्टियां करते हैं, रोज़े पे इफ्तारी पे बुलाते हैं, फिर महरम ना महरम रिश्तेदारों की कोई कैद नहीं रहती है, और जो है ना, हाँ तो हमारी तरावियों का क्या हाल हो जाता है, हमारी दुआओं का क्या हाल हो जाता है, और जो है ना, हमारे रोज़ों का क्या हाल हो जाता है, नमाजें भी जो सही नहीं रहती है, तो क्या ये सारी चीज़ें करना ज़रूरी है, सोचना है। इफ्तारी तो करवानी है, ये तो हदीस है कि दूसरों को, जिसको जो जो रोज़ा रखता है उसको अगर हमने कुछ रोज़ा खुलवा दिया चाहे खजूर से ही, तो उसके रोज़े का भी सवाब मिलेगा, लेकिन ये तरीका सही है क्या, ये देखना चाहिए। ठीक है, आगे फिर हम जाते हैं। इज्तिनाब हमें नेकियां करनी है, शिर्क नहीं करना, नीयत को साफ़ करना है, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं करना, और बड़े बड़े गुनाहों से जो है ना, वो इज्तिनाब करते रहना है, तब हमारा रोज़ा काबिले कबूल रहेगा। फिर तीसरा पॉइंट है, मुसलमान का दस्तूर क्या है, कुरान। कुरान कुरान का महीना है, आज पढ़ा ना हमने, शहर रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, इसमें कुरान नाजिल हुआ है। अब कुरान हमारा दस्तूर है, और किसी भी शहर का, किसी का भी संविधान हो या कोई भी दस्तूर हो, उसकी एक एक आयत, एक एक वर्ड जो है ना, उसमें से 10-10 मसले और 10-10 जो है ना, वो बातें निकल सकती है, पॉइंट्स निकल सकती है। तो कुरान को जो है ना, हमने अपना दस्तूर बनाना है, अपने उसी के मुताबिक जो है ना, हमें गुजारना है, फिर कुरान की तिलावत करनी है, दौराए तफ़सीरुल कुरान होगा इधर आपके उधर, तो उसमें अटेंड करना है, कुरान को समझना है, ये कुरान का रातों को तरावी में जो है ना, वो कुरान की तिलावतें करनी है, सुनना है कुरान के साथ। अब हमारे अवकात गुजरने चाहिए रमज़ान में, और रमज़ान के अलावा भी कुरान की तिलावत करें, उसको समझें, उसकी जो 5 हकूक है मिनिमम, उसको सबको अदा करें, उसके ऊपर गौर व फिक्र करें, तदब्बुर करें, आगे पहुँचाएँ, आगे बढ़ाएँ। जहाँ भी खाली वक्त मिल गया, जहाँ भी फरागत मिल गई, फौरन है ना कुरान को लेकर बैठ जाएं, और ज़रा भी गफलत ना करें। ठीक है, फिर है चौथी पॉइंट है कि अपना इखलाकी रवैया दुरुस्त करें, बर्दाश्त करें। रोज़ा है ना ढाल बना के, रोज़े के लिए क्या कहा है अल्लाह ताला ने कि ये रोज़ा ढाल है। ढाल का क्या मतलब होता है, मैदान कारजार में अगर हम जाते हैं लड़ने के लिए, तो तलवारों के जो वार आते हैं ना, तो उसके ऊपर क्या होता है, ढाल, सामने ढाल रख दो तो हम बच जाते हैं। तो ये अल्लाह ताला ने इसको रोज़े को क्या, हदीसों में हमें क्या पता चलता है कि ये जुन्ना, रोज़ा जुन्ना है, यहाँ तक कि जब उसको वो ख़राब ना कर दे। तो इस रोज़े को अगर हम ख़राब कर देते अपने रोज़े को, तो फिर वो ढाल नहीं रहता। झूठ बोल दिया तो रोज़े में, रोज़े की वो जो ढाल थी ना, उसके अंदर दरार आ गई, वो टूट गया, फिर वो हमें, ये ढाल किससे है, रोज़ा हमारा जहन्नम की आग से ढाल है, गुनाहों से ढाल है।
तो अगर हमने उसको गुनाह करके उसको मजरूह कर दिया, उसको हमने तोड़ दिया, उसको नाकिस कर दिया ढाल को, रोज़ा हमारा नाकिस हो गया, तो फिर हमें वो जहन्नम की आग से नहीं बचा। हालांकि अल्लाह ताला ने कहा कि एक नफली रोज़ा अगर सिर्फ उस खालिस नीयत के साथ नफली रोज़ा बंदा रखता है तो अल्लाह ताला उसको उस रोज़े के बदले 70 साल की मुसाफत तक जहन्नम से दूर कर देता है। ये इस तरीके का ढाल है रोज़ा के, है ना, जहन्नम से दूर कर देगा, जहन्नम को हमसे दूर कर देगा, हमें जहन्नम से दूर कर देगा रोज़ा, नफली रोज़ा। और फ़र्ज़ रोज़े के लिए तो फरिश्तों के तो क्या कैलकुलेशन है, लेकिन अल्लाह ताला ने फरिश्तों को भी कह दिया कि बस इसका इसका अजर, ये मेरे लिए रोज़ा रख रहा है, इसका इसका अजर मैं अब नहीं दूंगा, तुम्हें नहीं पता चलेगा कि तुमने क्या लिखना है, कितनी क्या लिमिट ही नहीं है इसकी कोई, कि तुम इसका कैलकुलेशन करके लिखो। तो ये चीज़ है कि अल्लाह ताला फ़र्ज़ नमाज, फ़र्ज़ रोज़ों का सवाब जो है ना अपनी तरफ से देने वाला है, तो हम कभी कोई तसव्वुर ही नहीं कर सकते कि कितना सवाब देगा। और हम छोटी छोटी बातों पे लड़ाई झगड़े करके, और है ना, हाँ, तो झूठ बोल कर, गीबत करके रोज़े में, और हमारी इस ढाल को हम खुद ही तोड़ दें और हम खुद ही हमारे रोज़ों को नाकिस कर दें, तो फिर हमें उससे कोई फ़ायदा नहीं हासिल होगा। हमारी इस ढाल को हमें मजबूत रखना है, और मजबूत रखने के लिए हमें बिल्कुल इसको अच्छी तरीके से सोचे, सोच समझ कर हमें करना है कि हर लम्हा में ये सोचे कि मैं रोज़े से हूँ, मैं रोज़े से हूँ। अगर कोई गाली देता है जवाब ना दे, ठीक है ना, उसको बोल दे मैं रोज़े से हूँ। तो ये इखलाक जो है ना हमारा पूरे पूरे साल भी होने चाहिए, कि हमें बर्दाश्त की कुव्वत होनी चाहिए, बर्दाश्त करना चाहिए। कुरान के अंदर सूरह सजदा में एक आयत है, क्योंकि अगर हम सब्र करते हैं, बर्दाश्त करते हैं, इसकी ट्रेनिंग करवा रहा है अल्लाह ताला, तो अल्लाह ताला की तरफ से अजर क्या मिलता है। सूरह सजदा की आयत नंबर 24 है, वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदून बि अमरिना, हमने इनमें से अइम्मा बनाए, लीडर्स बनाए, ठीक है ना, जो क्या करते हैं, लोगों को हिदायत देते हैं, लोगों की रहनुमाई करते हैं। वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदून बि अमरिना, हमारे हुक्म से, लम्मा कब कब बनाए, जब सबरू, लम्मा सबरू, जब इन्होंने सबर किया तो हमने इनको लीडरशिप अता कर दी। अल्लाह की तरफ से अजर मांगे ना हम, लीडरशिप अता कर दी, अइम्मा बना दिया अल्लाह ताला ने उनके सबर के बदले में। तो हम लोगों के साथ उलझते ना रहें, ये बेवकूफ़ लोग हैं, इनकी कोई हैसियत कोई वक़्त नहीं है, ये हमें कोई नुकसान पहुंचा भी नहीं सकते, नफा हमें कोई फ़ायदा दे सकते हैं, लेकिन अगर हमने इसके इनके मुंह लगेंगे तो नुकसान हमारा होगा, बहुत बड़ा नुकसान होगा। और अगर हमने बर्दाश्त कर लिया, अगर हम रुक गए, हाँ, उनको सुधारने के लिए अगर तुम सामने उनके साथ कुछ रवैया करना चाहते हो, क्योंकि बाज़ दफ़ा ना अगर ना बोलो तो लोग सामने वाला सुधरता ही नहीं है, तो जालिम को भी रोको और मज़लूम को भी रोको, मज़लूम की भी मदद करो और जालिम की भी, वो बोलने की ज़रूरत है, लेकिन बेवजह किसी से भी उलझना नहीं है। क्या होगा, सब्र करोगे तो अल्लाह ताला लीडरशिप देगा, सब्र। व कानू बि आयातिना यूकिनून, और ये क्या कि वो हमारी निशानियों पर ईमान रखते थे, यकीन रखते थे। यकीन कामिल होना चाहिए अल्लाह ताला पर, अल्लाह की वसत पर, अल्लाह ताला की जो है ना अता पर, अल्लाह ताला की नेमत पर, अल्लाह ताला के जजा और सज़ा पर, हमारा कामिल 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 ईमान होना चाहिए। और ईमान ऐसा होता है, ईमान की एक और तारीफ ये थी कि दिल में पूरी तरीके से यकीन हो। अगर दिल में यकीन होगा तो हमारी ज़बान से भी वो अल्फाज निकलेंगे, हमारे बॉडी पार्ट से भी वो सारी चीज़ें जो है ना आया होगी, पता चलेगा, ठीक है ना। तो जब शिरकिया कलमात कहा जाएगा तो समझ में आ जाएगा कि ये शिरकिया है, खुद रुक जाएंगे हम। अच्छी तरह से जो है ना नेकी और भलाई की और बुराई की और सब सारी चीज़ों की हमें पहचान होने लगेगी अल्लाह ताला की तरफ से। तो और अल्लाह ताला हमें ऐसा लीडर बनाएगा कि हम इंसान जो है ना दूसरों की भी रहनुमाई करने वाला बन जाएगा, सुभान अल्लाह, अगर हम सब्र करेंगे तो इंशाअल्लाह। तो ये चीज़ होती है कि अपने इखलाकी रवैये को दुरुस्त करें, आला होना चाहिए। तो ये रमज़ान में जो है ना, हमें रमज़ान में इखलाक, इसीलिए कहा गया ना कि रोज़े में अगर कोई तुमसे उलझना चाहता है तो बोल दो मैं रोज़े से हूँ, ढाल है रोज़ा, लड़ाई झगड़ों से भी ढाल है, गलत कामों से गुनाहों से ढाल है, ठीक है। तो फिर ये हो गया चौथा पॉइंट, और पांचवा पॉइंट है तौबा और दुआ। बात हो गई ना इस पे तौबा पे, कि हमने जो है ना रमज़ान से पहले ही जो है ना वो तौबा अल्लाह ताला से सारे गुनाह को याद करके मांग लेनी है, और इल्ला मन ताब व अमलन सालिहन, है ना, कि
कि अल्लाह ताला एक आयत है पूरी के जिसमें ये अल्लाह ताला कहते हैं कि जो तौबा करता है साले अमल करते हैं तो अल्लाह ताला उसकी नेकियों को जो उन उसकी बुराइयों को नेकियों में बदल देता है। जो बहुत बुरा इंसान है लेकिन अगर उसने तौबा की सच्चे दिल से तौबा कर ली तो फिर क्या होता है कि उसकी नेकियों उसकी बुराइयों को अल्लाह ताला तौबा तो कबूल कर लेता है, माफ़ कर देता है। फिर जो उसकी जितनी पिछले सालों की उम्र की जितनी बुराइयां हैं ना अल्लाह ताला वो सारी बुराइयों को नेकी में बदल देता है। सुभान अल्लाह, है कोई ये शक ऐसी ऐसा अता करने वाला है कोई कि जो बुराई को गिन गिन कर बुराइयों को नेकियों में बदल देगा। सुभान अल्लाह। तो ये तौबा की तौबा करने की इस्तगफार करने की रसूल अल्लाह तो मासूम अनिल खता थे, रसूल अल्लाह अफजल जो थे ना तमाम अंबिया में भी अफजल थे और तमाम इंसानों में भी अफजल है, लेकिन वो कहते हैं कि मैं दिन में 100-100 दफ़ा इस्तगफार करता हूँ। तो हम लोगों को भी इस्तगफार का विर्द करना चाहिए और तौबा करनी चाहिए, सच्चे दिल से तौबा करनी चाहिए। रमज़ान का महीना आ रहा है, पहले ही रोज़ा हम तौबा कर ले अल्लाह ताला से, हम सब मिलकर हम या अल्लाह ताला हम तुझसे तौबा करते हैं, या अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे या रब, या रब बना तो हमारे गुनाह को माफ़ कर दे, हमारी गलतियों को कोताहियों को माफ़ कर दे या अल्लाह, और हमें तंदुरुस्ती के हालत में सेहत में ईमान की सेहत के साथ और बदन की सेहत जिस्मानी सेहत के साथ हमें रमज़ान से जा मिलाना। तो ये चीज़ है, और देखे अगर हम तौबा करेंगे अल्लाह ताला माफ़ कर देगा, गुनाहों के बोझ से हम खाली हो जाएंगे तो हमारे अंदर बहुत राहत और सुकून आएगा, इबादत की भी मिठास हमें मिलेगी। इबादत में भी हमें अगर हम शऊर के साथ अच्छी तरीके से करेंगे तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह इबादत में हमें वो मिठास और लज्जत मिलेगी, ठीक है ना। वो कहते हैं सहाबा, लोग कहते थे कि सहाबा की बात का असर होता था, क्यों होता था सहाबा, तो बोले वो उनकी ज़बान मीठी होती थी और वो ना अपनी इज्जत के लिए बात नहीं करते थे, वो आला कलीमतुल्लाह के लिए बात किया करते थे, वो ये फ़िक्र करते थे कि अल्लाह का दीन गालिब है, इस्लाम गालिब है, ये नहीं फ़िक्र करते थे कि मेरी इज्जत होती है या मेरी बेइज्जती होती है, तो ये नहीं सोचते थे। इसीलिए उनकी ज़बानों में भी मिठास होती थी, उनकी ज़बानों में तासीर भी होती थी। तो ये चीज़ें होनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें भी जो है ना हमारा इखलाक भी दुरुस्त कर दे, और हमारे लिए और हमारा इखलाक कब दुरुस्त होगा जब हम हर वक्त जो है ना बस हमारी फिक्र नहीं करेंगे कि मेरी इज्जत क्या, मेरी बात क्या, मैं नहीं करेंगे, हम क्या चाहेंगे कि अल्लाह का दीन जो है ना वो गालिब आना चाहिए, अल्लाह का कलमा जो है ना वो बुलंद होना चाहिए। कहीं पर शिर्क होते देखें तो हमारा दिल ख़राब होना चाहिए, नफ़रत होनी चाहिए, कहीं पर बिदत होते देखें तो फिर हमारा जो है ना हमें नफ़रत होनी चाहिए और हमें जो है ना उसको रोकने की कोशिश करनी चाहिए। हमारा तो जो भी बता इज्जत मंतशा और जिल्ल मंतशा, हमारी इज्जत और हमारी जिल्लत किसी के हाथ में नहीं, अल्लाह ताला के हाथ में, और अगर हम हमारी इज्जत की फिक्र करेंगे ना तो हमारी हमें इज्जत मिलने वाली नहीं है। हमारी इज्जत हमारी जिल्लत अल्लाह ताला के ऊपर छोड़ दो, और हमने फ़िक्र करनी है अल्लाह ताला की, इस्लाम की, अल्लाह ताला के दीन की इज़्ज़त और उसकी सरबुलंदी के लिए, और अल्लाह ताला के इन कलिमात के लिए खुद भी हम फॉलो करें, खुद भी हम इसको अपनाएं और आगे भी फैलाएं, ठीक है। तो ये थी पांचवा पॉइंट भी, ये हो गया। एक एक आखिरी बात जो है ना वो ये है कि एक देहाती था, वो उसको ना किसी ने कहा के शहरी को कहा, शहरी ने उससे कहा कि ना तो तू अल्लाह से डर, अल्लाह से डर, तू है ना अल्लाह से डर, डर तू आखिरत के दिन में दिन से डर। तो उसने वो देहाती ने पूछा कि और तू अल्लाह की तरफ पलटाया जाएगा, तो कहते कौन अल्लाह, वो अल्लाह ना जो रहमान और रहीम है, तो बोले हाँ फिर मुझे उसकी कोई फिक्र नहीं है, फिर खैर है, रहमान और रहीम है। तो रहमान और रहीम हमारा अल्लाह है, हमारा जो रब है वो रहमान और रहीम है। तो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हम पर रहमत, उसकी उसकी मग़फ़िरत और रहमत बहुत वसी है, अल्लाह ताला हम पर रहमत करेगा, ज़रूर करेगा। और इसी का मज़र ये है, इसी का जो है ना ये चीज़ है कि अल्लाह ताला ने ये रमज़ान का महीना हमारे लिए हमारी ज़िंदगियों में हर साल बेचता है अल्लाह ताला। अगर 60 साल की ज़िंदगी तो 60 दफ़ा हमें ये मौका मिला है, आगे भी मौका मिलता रहेगा अगर हमारी ज़िंदगी रही तो। तो इंशाल्लाह ये अल्लाह ताला की रहमत है, मग़फ़िरत है, नेमत है, तो हमें इससे फ़ायदा उठाना चाहिए। और आगे जो है आखिरी अशरा आएगा, फिर रातों को क़याम करना बहुत अच्छी तरीके से, दुआ करना, सखावत करना, ज़कात अदा करना यानी कि सदका खैरात करना, और ज़िक्र करना अल्लाह ताला का, आखिरी रातों में जागना और दुआ करना। दुआ भी रमज़ान में आज की आयतों में भी आया था ना, दुआ
दुआ का भी जिक्र आया था, अल्लाह ताला कहते हैं मुझसे मांगो तो मैं उसको जवाब दूंगा। तो हमें रमज़ान के महीने में बहुत सारे ऐसे औकात है, कहते हैं इफ्तारी के वक्त की दुआ कबूल होती है तो इफ्तारी के वक्त वो दुआ करें, सहरी के वक्त की जो दुआ होती है उसमें फरिश्ते आमीन कहते हैं, फरिश्ते सहर करने वालों के लिए, बल्कि सहर करने वालों के लिए जो है ना, सहर करने वालों के लिए फरिश्ते दुआ करते हैं। आपने कुछ कहा? तो हम लोगों को अल्लाह ताला जो है ना तौफीक अता फरमाए। मेरे ख्याल से सारी बातें आ गई है, आगे आ गया आप लोग दोराए तफसीर में भी रमज़ान के बारे में और अय्याम के बारे में और उसके रोज़े की फजीलत, रोज़े में क्या चीज़ जो है ना वो रोज़े में माने हो जाती है और रोज़े को तोड़ देती है, जो फिक्ही मसाइल है वो सारी चीज़ें जो है ना इंशाल्लाह आप दोराए तफसीर में भी आगे आगे थोड़ा डिटेल पढ़ते रहना। तो ये बातें थी जो हमने आज की है, और अल्लाह ताला हमें जो है कबूल करे, हमारी गलतियों को कोताहियों को माफ़ कर दे। अल्लाह ताला हमें नेक सवाले बनाए, पूरी ज़िंदगी हमारी जो पीछे हमने किया उसको माफ़ कर दे। अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को नेकियों में बदल दे। अल्लाह ताला अपनी रहमत से, अपने फ़जल से और हमें ऐसी महफिलें बहुत सारी जो है ना नसीब फरमाए, आगे पहुँचाने वाला बनाए, अल्लाह ताला के दीन को कलमा बुलंद करने वाला बनाए। अल्लाह ताला हम सब बहनों को, हम सब जितने यहाँ पे बैठे हैं, हमें जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, हमारे घर वालों के साथ, हमारी औलाद के साथ, हमारे शौहर, हमारे वालिदैन, हमारे रिश्तेदार, हमारे दोस्तों सब के साथ मिलकर अल्लाह ताला हमें जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए और रमज़ान का जो महीना आ रहा है उसके उसका पूरे पूरा फ़ायदा उठाने वाला बनाए, हमें ताकत दे, हमें हिम्मत दे, हमें जो है ना अजर अता फरमाए, हमें रोज़े हमारे अच्छे से अच्छे रोज़े रखने की जो है ना हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें नेकी नेकी करने की तौफीक अता फरमाए, हमें ऐसे मौके जो है ना मैसर फरमाए। ये आपका जो दारुल ईमान है ये भी बहुत बड़ी नेमत है आपके लिए, ये इशरत बाजी है वो आपके लिए बहुत बड़ी नेमत है। अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी नेमतें, इसका शुक्र अदा करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दौराए तफसीर में लेकर आए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है ना वो कुरान से फ़ायदा उठाए। तो नेमतों का शुक्र अदा करें, काम करें, पता नहीं हमारी कितनी ज़िंदगी रहती है और क्या होता है। अल्लाह ताला हमें जो है ना हमेशा आखिरी सांस तक नेकी करने की तौफीक अता फरमाए, नेक काम करवाता रहे। और जो बहनें सारी हम बीमार हैं, जो हमें छोटी छोटी तकलीफ़ें हैं और जो हमारे जिस्म में जो तकलीफ़ें हैं, पैरों के दर्द या हाँ किसी को हार्ट का, किसी को थायराइड का, किसी को क्या, अल्लाह ताला इसको सबको मुकम्मल शफा अता फरमाए और सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। जो बच्चियों के लिए परेशान हैं अल्लाह ताला उनके नेक नेक साले जो है ना वो रिश्ते करवाएँ बच्चों के लिए, लड़कों के लिए, उनको कामयाबी दे, नेक साले बनाए और सदका जारिया बनाए, उनके तालीम व तरबियत में जो है वो मदद करे अल्लाह ताला, उनकी रोज़ी में बरकत अता फरमाए, उनको रोज़ी में लगा दे, रिजक में लगा दे अल्लाह ताला, और नेक जो है ना हाँ तो शरीक हयात दे। बहुत सारी जो मांगी जो ना मांगी सारी दुआओं को अल्लाह ताला तो कबूल कर ले, और तमाम शर से हम तेरी पनाह मांगते हैं, जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी थी तो हमें भी उससे पनाह दे, और जो सारी खैर जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगी थी सारी खैर हमें अता फरमा और हमसे कबूल कर दे, हमें कबूल कर ले, हमसे राज़ी हो जा, हमारी गलतियों को माफ़ कर दे। या आमीन या रब्बल आलमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।